बाबा भीमराव अंबेडकर की जयंती से एक दिन पहले चंबा शहर में स्थानीय लोगों ने मिलकर एक बाइक रैली का आयोजन किया, जिसमें दर्जनों लोगों ने हिस्सा लिया। युवाओं द्वारा चलाई गई ये बाइक रैली ऐतिहासिक शीतला पुल से होते हुए चंबा के मुख्य बाजार पहुंची। इस मौके पर संविधान निर्माता बाबा भीमराव अंबेडकर को याद करते हुए उनके दिखाए गए रास्ते पर चलने का आग्रह किया गया और कहा कि समाज में मनुष्य को बिना किसी विरोध के आपसी भाईचारे को बनाए रखना चाहिए। रैली में शामिल लोगों ने बताया कि बाबा भीमराव अंबेडकर की जयंती हर वर्ष की भांति 14 अप्रैल को ही मनाई जाती है, पर इस बार युवाओं के आपसी भाईचारे को और भी सुदृढ़ बनाए रखने के लिए एक दिन पहले आज बैसाखी के दिन इस बाइक रैली का आयोजन किया गया है। 13 अप्रैल का दिन है, बैसाखी का दिन है वैसे, पर 14 अप्रैल को बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर की जयंती के उपलक्ष्य पर हर वर्ष इस वर्ष भी एक बाइक रैली का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें जय भीम के नारों के उद्घोष के साथ बाइक पर सवार हमारे युवक जो हैं वो पूरे शीतला पुल से होते हुए चंबा शहर का चक्कर लगाते हुए क्रिया में ये रैली हमारी विसर्जित की जानी है, वहाँ पे खत्म होनी है। मकसद है कि बाबा साहब के संदेश को जन जन तक पहुंचाना है। बाबा साहब ने शिक्षित बनो, संगठित रहो, संघर्ष करो का जो नारा दिया, उस पर चलते हुए सभी लोगों को सद्भावना के सूत्र में बांधते हुए सभी समाज के वर्गों को एक साथ चलाने के लिए बाबा साहब ने जो मंत्र दिए हैं उस पर चलते हुए आज इस बाइक रैली का आयोजन किया जा रहा है। और हम उम्मीद करते हैं कि सद्भावनात्मक माहौल में आज की ये रैली फिर से एक अच्छा संदेश देते हुए बाबा साहब के जो लक्ष्य हैं, बाबा साहब ने जो हमें सूत्र दिए हैं उनको हम आत्मसात करेंगे और बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती के उपलक्ष्य पर सभी को एक सूत्र में बांधने का हम प्रयास करेंगे। तो सभी को बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती के उपलक्ष्य पर बहुत बहुत बधाई। पंजाब केसरी टीवी के लिए चंबा से शिव शर्मा की रिपोर्ट। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा Instagram पेज himachal.kesri।